दोस्तों, ये लड़का कैमरा का तार काट देता है और ये लड़का नीचे उतर जाता है और ये आदमी जाकर दरवाजा खोला देता है और ये लड़का कहता है कि लगा है कि मालिक आ गया है और ये लड़का ऊपर से देखता है तो एक भिखारी रहता है। तो ये लड़का छोटा दरवाजा पर बुलाता है और कहता है तुमको नहीं दिया है, दरवाजा पर ताला लगा है, इसका मतलब क्या है। और ये लड़का अपने दोस्त को एक रूम में जाने के लिए कहता तो इसका दोस्त 2 आईफोन लाता है। ये लड़का कहता जिसको चुराने आए हैं उसको चुराए और ये भिखारी सेठ साहब को जाके बुलाता है। तो लड़का कहता है कि कुत्ता कब बिस्किट खाएगा, तो सेठ कहता है कि कुत्ता चुराने आए हो। लड़का ने कहा हाँ। अब ये दोनों चोर के साथ कुछ ऐसा हुआ जिसे देखने से पहले कृष्ण जी का नाम लेके वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। अब दोनों आदमी के पीछे कुत्ता छोड़ देता है।